अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज खैरपुर की जो हमने टेस्ट दी थी पहले जूनियर क्लर्क की, और अब उसकी टाइपिंग टेस्ट की शेड्यूल आ गया है, तो वो हम उसकी स्लिप कैसे डाउनलोड करेंगे मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक एंड बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएँ। तो सबसे पहले हम गूगल क्रोम ओपन करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे apply.sts.net.pk। ऑफिशियल वेबसाइट STS ओपन हो चुकी है। सीबा टेस्टिंग सर्विस CNSE एंड पासवर्ड हम एंटर करके लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो हमारे पास जो है डिस्प्ले आ गया कैंडिडेट पोर्टल। ऊपर देखेंगे आपको 3 लाइन नज़र आ रही होंगी, वहाँ पे टैप करेंगे। उसके बाद आप डाउनलोड स्लिप्स पे क्लिक करेंगे। ये जो हमारे नीचे नज़र आ रही है पोस्ट ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज खैरपुर टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर वेरियस पोजीशंस ऑफ ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज खैरपुर। उस पर हम क्लिक करेंगे डाउनलोड स्लिप पे, और हमारी जो जूनियर क्लर्क की टेस्ट थी उसकी अब टाइपिंग टेस्ट है, तो हम इसकी टाइपिंग टेस्ट की स्लिप डाउनलोड करेंगे। ये डाउनलोड हो गई है स्लिप, हम इसे ओपन करेंगे। तो आप सब देख सकते हैं मेरी ये जो टाइपिंग टेस्ट की स्लिप है वो डाउनलोड हो चुकी है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ नहीं आया तो मुझे कमेंट करें, इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं। थैंक यू।